dark. Knock again. Dale. Yeah.
Hey guys, Puneet here from Coach. Today I will be teaching you this beautiful classic from the movie Veer Zara called Tere Liye. And featuring on vocals in our cover is the incredibly talented vocalist and my friend Siddhi Sonavne. So she has also started her own YouTube channel starting with this video. So if you like her vocals, do go ahead and subscribe to her channel. She's very talented and she's going to be bringing out a host of really beautiful songs. So this particular song is in the key of C sharp minor and it's mixed with C sharp major in some places. So I will be playing this with the cap on the 4th fret in the A minor and the A major keys. So A plus 4 equal to C sharp. So I hope you understand that. And the fret numbers that I will be teaching you will be from this as the fret number 0, not from here where you normally count. Also, if you like this lesson, I've got loads of other guitar lessons and the link to those are in the description below. So do like, share and subscribe. Also, I'm really happy to announce that I've recently released my first album called Parinde, which consists of 3 songs. And I've also released the first lyric video for the song Nadangi, and I've gotten some really great reviews with that. So the album is available on Spotify, Saavn and iTunes and many other places. The links I'm providing you in the description below. Please do check it out and let me know what you think about it. So jo intro solo start hota hai wo yahan pe start hota hai. So again main aapko fret numbers yahan capo se bata raha hu. So ye hai 5th, 5, 8, 6, 5, 5 5 5, फिर ये है 6 5 3 3 3 3, then 5 3 3 1 1, pull off from 1 to open on the second string and then second fret of the third string. So फिर ये है ओपन सेकेंड स्ट्रिंग, सेकेंड फ्रेट ऑफ द थर्ड स्ट्रिंग, ओपन थर्ड स्ट्रिंग, हैमर ऑन फ्रॉम 0 to 2 ऑन द थर्ड स्ट्रिंग. फिर पुल ऑफ फ्रॉम 1 to 0 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग एंड देन 2 बार ओपन थर्ड स्ट्रिंग. फिर तो ये पूरा रन है फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम द सेकंड फ्रेट ऑफ द थर्ड स्ट्रिंग. सो 2 4 5 7, सो ये है 5 6 and 8 ऑन द सेकंड स्ट्रिंग एंड देन स्लाइड फ्रॉम 5 to 7 ऑन द फर्स्ट स्ट्रिंग. सो देन सो ये है 8, pull off to 7, backslide to 5, and then 8th fret of the second string. And ये बजाने के बाद back to the 5th fret of the first string. Then, so ये है 5 to 6 hammer on the second string, backslide from 5 to 3, and then 5th fret of the सेकेंड स्ट्रिंग. सो पूरा सोलो स्लोली प्ले किया तो ऐसे साउंड करता है. सो ये बेसिकली है कॉर्ड्स में आपको पहले बता दूं तो ए माइनर, फिर है डी माइनर,
इसके बाद है डी सस्पेंडेड टू, बैक टू ए माइनर, एफ मेजर सेवन, ई माइनर सेवन या प्लेन ई माइनर भी जा सकते हैं, फिर ए माइनर, बी डिमिनिश्ड, बहुत ब्यूटीफुल है कॉर्ड, एंड ई माइनर सेवन। ई माइनर सेवन के बजाय आप जी सिक्स भी हो जा सकते हैं अगर आपको जैज में इंटरेस्ट है तो, एंड देन उसके बाद एफ मेजर सेवन एंड बैक टू ए माइनर। सो मैं आपको हर पार्ट में ये जो मैंने इसे प्ले किया है वो एग्जैक्टली नहीं बता सकता क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, बट आई विल गिव यू ऑल द आइडियाज दैट आई हैव यूज्ड ऑन द कॉर्ड्स एंड आप अपने हिसाब से डिसाइड कीजिए आपको कौन सा पसंद है एंड यू कैन पुट इट इनटू योर प्लेइंग। सो पहला कॉर्ड है ए माइनर, इसमें मैंने जो आइडियाज यूज किए आपको बताता हूँ। पहले है ये आइडिया, सो ये है स्ट्रिंग्स 5 4 3 2 और 2 पे हैमर ऑन किया फ्रॉम 0 टू फर्स्ट फ्रेट यानी कैपो के साथ, कैपो अगर फ्रेट आपका 0 है तो। सो एक ये मैंने प्ले किया है, फिर अगली बार सो ये है 5 4 3 4 2 3 4 3 और वैसा ही सिमिलर, सो ये है 5 4 3 4 1 2 3 4। सो ये सिमिलर पैटर्न में है दोनों, और इसके अलावा ये भी प्ले किया है मैंने, सो ये है 5 4 3, ये है आपका हैमर ऑन फ्रॉम 0 to 1 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग, फिर 3 4 एंड देन फर्स्ट स्ट्रिंग ओपन एंड। और एक और पैटर्न यूज किया है मैंने वो ऐसा है, सो ये है 5 4 3 4 2 3 1 2। सो आप इनमें से कोई भी आपकी प्लेइंग में या हर बार आप चेंज भी कर सकते हैं। सो मैंने बेसिकली हर एक में चेंज किया है क्योंकि वरना बहुत बोरिंग साउंड करेगा अगर एक ही चीज आप प्ले करो। सो आई वुड सजेस्ट कि आप अपने ओन पैटर्न्स बनाइए आइडियाज यूज करके एंड प्ले इट द वे यू लाइक इट। देन द नेक्स्ट कॉर्ड इज डी माइनर, सो डी माइनर पे आइडियाज जो मैंने प्ले किया है पहला है, सो ये है सिंपल सेम आइडिया है। सो यहाँ पर स्ट्रिंग्स 4 3 2 एंड देन 1 फर्स्ट स्ट्रिंग पे हैमर ऑन फ्रॉम 0 to 1, सो देन 2 3 4, सो 4 3 2 फर्स्ट स्ट्रिंग पे हैमर ऑन एंड देन 2 3 4, ये पहला आइडिया है। फिर दूसरा आइडिया है, सो ये है 4 3 2 1, ये नोट प्ले करना है, फिर आपको विदाउट पुल ऑफ किए जस्ट इसको लिफ्ट कर देना है फर्स्ट फिंगर जो आपकी फर्स्ट स्ट्रिंग पर है, then 1 2 3, so 4 3 2 1 lift finger 1 2 3, so कई जगह पर मैंने इसे स्ट्रेट प्ले किया है, so ये है 4 3 2 3 1 2 3 2। सो ऐसे आप बहुत सारे आइडियाज आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। वैसे ही डी सस्पेंडेड पे यही सेम पैटर्न जो भी हमने किया ये वाला, फिर एक ये भी आइडिया यूज किया मैंने, जैसे आपको कॉन्टेक्स्ट दूंगा तो इसमें, इसके बाद ये थोड़ी मेलोडी जैसा है, इंट्रो की मेलोडी पार्ट है वैसे, सो ये है, फिर सो ये है हमारी डी सस्पेंडेड टू कॉर्ड का फोर्थ स्ट्रिंग एंड फर्स्ट स्ट्रिंग साथ में, सो ये बजाया आपने जब साथ में, फिर 4 एंड देन स्ट्रिंग नंबर 2 ये थर्ड फ्रेट, सो फिर ये है पुल ऑफ फ्रॉम 1 to 0 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग एंड देन सेकेंड स्ट्रिंग ऑफ द एंड देन सेकेंड फ्रेट ऑफ द थर्ड स्ट्रिंग, सो एंड देन गोज बैक टू ए माइनर। फिर उसके बाद बाकी वाले पार्ट्स में जो है
ये है सेम वही आइडिया यूज कर रहे हम. पहले मैं डाउन स्ट्रम देता हूँ मेरे थंब से, फिर एज एन अपस्ट्रोक की तरह 2 3 1 2 3 2 एफ मेजर 7 पर, सेम ई माइनर 7 या ई माइनर पर, एंड देन ए माइनर सिंगल स्ट्रम्स, बी माइनर बी डिमिनिश्ड एंड ई माइनर 7 सिंगल स्ट्रम है इंट्रो में. बाकी जगहों पर वही पैटर्न प्ले किया है. सो सो ये है डाउन स्ट्रम स्ट्रिंग्स नंबर 2 एंड 3, डाउन स्ट्रम ऑन ए माइनर 2 एंड 3, देन बी डिमिनिश पे भी सेम डाउन स्ट्रम 2 3, एंड देन ई माइनर पे भी सेम 2 3. सो ये पैटर्न मैंने प्ले किया है, एंड देन गोज बैक टू वही पुराना एफ मेजर 7 वाला पैटर्न, एंड देन ए माइनर पे भी अगेन वही पैटर्न जो एफ मेजर 7 पे है. तो ये वाले जो पार्ट्स है इसे एकदम फ्रीली प्ले कीजिए, ज्यादा रिजिड मत रहिए कि यही जो मैंने सिखाया एग्जैक्टली वही प्ले करना है. जस्ट आइडिया समझिए इसका, मेनली हमको कैसे इन कॉर्ड्स को फिट करना है इस पर्टिकुलर मेजर में, एंड उसके अगल बगल में आप कुछ भी ऐड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, आपकी पूरी फील पे डिपेंड है. फिर अगला पार्ट है सो ये है ए मेजर पर डाउन स्ट्रम फ्रॉम 5th स्ट्रिंग डाउन. डाउन स्ट्रम किया फिर स्ट्रिंग्स नंबर 3 4, फिर 2 3 4 2 3 4, सो डाउन स्ट्रम 3 4 2 3 4 2 3 4, फिर ए माइनर सेम ए माइनर पर डाउन स्ट्रम, फिर 3 4, फिर ए सस्पेंडेड 2, सो फिर ए सस्पेंडेड 2 पे डाउन स्ट्रम मत कीजिए, सिर्फ 2 3 4 2 3 4, सो फिर ए माइनर, फिर ए सस्पेंडेड 2 3 4 2 3, फिर वापस फिर इसके बाद जो पार्ट आता है वो ऐसे साउंड करता है. फिर ना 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 एंड जो राइट हैंड पे जो पैटर्न है इट्स जस्ट अ वेरी सिंपल कॉमन पैटर्न फॉर ऑल द कॉर्ड्स. तो ये है आपको जो भी कॉर्ड है उसका बेस बजाना है. सपोज ए है तो ए का बेस होता है 5th स्ट्रिंग पर क्योंकि वो ओपन ए स्ट्रिंग होती है. वैसे ई के लिए 6th ओपन 6th स्ट्रिंग इज द बेस, डी के लिए ओपन 4th स्ट्रिंग इज द बेस. सो यानी आपको पहले बेस नोट बजाना है और आपने जो भी कॉर्ड की नीचे की 3 नोट्स पकड़े हैं आप उनके ऊपर आर्पेजियो करना है. सो डाउन स्ट्रम 2 3 1 2 3 2, ऐसा ही, और फिर एफ शार्प माइनर पे भी हुई. सिर्फ ध्यान रखिए कि कौन सी कॉर्ड में आपको ऊपर की स्ट्रिंग्स नहीं बजानी, वो है आपकी डी मेजर कॉर्ड पे है, और जहां पर भी रूट आपका 5th स्ट्रिंग पर है तो आपको 6th स्ट्रिंग नहीं बजानी. ये ये कॉमन सेंस है. सो जस्ट बी केयरफुल फॉर दैट. बाकी पैटर्न आप अपने आप से इम्प्रोवाइज कर सकते हैं. फिर इसके बाद जो पार्ट है बहुत ही ब्यूटीफुल है एंड वो ऐसे साउंड करता है. ए मेजर लेके आई डी मेजर बीते दिन की, जी मेजर किताब, ई माइनर या ई माइनर 7 दोनों बजा सकते हैं. फिर ना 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 जी मेजर सेम थिंग, फिर बी माइनर, फिर बहुत ही प्यारा एफ शार्प मेजर, एंड देन डी माइनर. दिस इज द मोस्ट ब्यूटीफुल पार्ट ऑफ द सॉन्ग अकॉर्डिंग टू मी. सो ए मेजर, फिर वापस ए मेजर, और इस बार हम लास्ट 2 बार्स ई माइनर पे बजाएंगे. सो ई माइनर 7th और ई माइनर. सो Na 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 na
एंड इसमें अगेन आर्पेजियो पैटर्न सेम है. सो ऐसे ही आप बजा सकते हैं एंड सिमिलरली. फिर आखिरी में जो वो म्यूजिक पीस है जहां पर सितार बजता है तो वो ऐसे साउंड करता है, ए माइनर एंड ई माइनर. यह ए माइनर एंड डी. फिर उसके बाद बी माइनर डी ई मेजर. यह ए मेजर. सो पैटर्न अगेन सेम एज द प्रीवियस पार्ट. सो सो डाउन डाउन स्ट्रम 3 4 1 2 3 4. एंड ऐसे ही बाकी सारी कॉर्ड्स पर करना है. सो ये मैं बार बार दोहरा रहा हूँ कि आरपेजियो के लिए बहुत रिजिड मत रहिए, कौन सी स्ट्रिंग बजानी है, कहाँ बजानी है. जस्ट गेट द बेसिक आइडिया. एज लॉन्ग एज आप सारे जो कॉर्ड के ही नोट्स हैं, जो जो भी स्ट्रिंग्स बजा रहे हैं जिनमें कॉर्ड के नोट्स हैं, तो वो अच्छी लगेगी. एंड आपको उस पर्टिकुलर टाइमिंग ऑफ द कॉर्ड, जितना उसका एलोकेटेड टाइम है, उसमें आप अगर कोई भी पैटर्न प्ले करेंगे तो अच्छा ही लगेगा. सो जस्ट लेट इट फ्लो फ्रीली. डोंट थिंक टू मच ये स्ट्रिंग ये नोट. जस्ट बी केयरफुल दैट यू डोंट हिट एनी स्ट्रिंग्स विच आर नॉट देयर इन द कॉर्ड. सो दैट इज वॉट विल साउंड बैड. सो यू कैन मेक योर ओन कॉम्बिनेशन एंड हैव अ ब्लास्ट विद दिस. सो ये है 5 3 5 3 सेकेंड स्ट्रिंग 2 5 3 5 3 2. फिर 4 4 4 ऑन द थर्ड स्ट्रिंग 2 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग. फिर 1 2 4 ऑन द थर्ड स्ट्रिंग एंड देन 4 to 6 स्लाइड ऑन द थर्ड स्ट्रिंग. देन कमिंग टू द मेन सोलो, जो सितार पीस है वो यहाँ पर स्टार्ट होता है. सो ये है सेकेंड फ्रेट ऑफ द थर्ड स्ट्रिंग, स्लाइड फ्रॉम 3 to 5 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग. देन ये है बैक स्लाइड फ्रॉम 3 to 1. सो 3 to 5 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग. तो वापस देन ये सेम है. यहां पर आपको हैमर ऑन फ्रॉम 2 to 3 ऑन द फर्स्ट स्ट्रिंग करना है. एंड ये आपको फिफ्थ फ्रेट ऑफ द सेकेंड स्ट्रिंग बजाना है. देन बैक स्लाइड फ्रॉम 3 to 1 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग. हल्का सा क्वार्टर नोट बेंड करना है थर्ड फ्रेट ऑफ द सेकेंड स्ट्रिंग को एंड पुल ऑफ टू फर्स्ट फ्रेट ऑफ द सेकेंड स्ट्रिंग. सो फिर ये है 4 ऑन द थर्ड स्ट्रिंग एंड 5 to 7 स्लाइड ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग. फिर ये है 5 बैक स्लाइड टू 3 एंड हैमर ऑन टू 5. Then 2 to 4 slide on the first string. ये है बहुत ही cool hammer on pull off sequence है. So pull off from 7 to 5 to 4. एंड देन लास्ट में फटाफट सबको हैमर ऑन करना है 4 to 5 ऑन द फर्स्ट स्ट्रिंग. ये बहुत ही क्लासिक सितार साउंडिंग लिख है. सो एंड देन बैक स्लाइड फ्रॉम 4 to 2. फिर स्लाइड फ्रॉम 3 to 5 ऑन द सेकेंड स्ट्रिंग.
then 5 and 4 on the first string, then you have 5, 7, 9 on the first string, you have 5 to 7 hammer on often, you have 5 backslide to 3 backslide to 2 on the second string. So वो सेकेंड हाफ वापस प्ले करो. फिर सो थोड़ा ट्रिकी है ये स्लो प्ले करने में, बट पूरा सोलो ऐसा है. फिर